राइट राइट, इसमें दर्द है ना? शॉर्टन है राइट पैर। ये पिछली बार आई थी, आपने देखा ही नहीं कि एक्सीडेंट की वजह से। हाँ मुझे ध्यान है वो। सांस लो, सांस लो, हल्का छोड़ेंगे। बिल्कुल सही, सांस लेंगे बिल्कुल सही। मेरी कमर में पहले बहुत दर्द था और अब मेरे को बहुत बेटर फील हो रहा है यहाँ आने के बाद।